मैंने आपको बोला था कि निशान टेरानो की लाइट आएगी तो हम आपको जरूर दिखाएंगे अनबॉक्सिंग करके। देखो निशान टेरानो की लाइट आ चुकी है। ये लिखा है निशान, यहाँ पे ओरिजिनल पार्ट्स देखिए ऊपर की तरफ लिखा हुआ है बराबर। लेकिन इसकी खास बात देखो, यहाँ से एमआरपी गायब है। अब क्या वजह है एमआरपी गायब? अब क्या है कि मार्केटिंग में हम लोग मंगवाते किसी के थ्रू तो इस तरह से होता है बराबर। 100 200 500 अगर ज्यादा ले लेते हैं तो चलता है, लेकिन अगर कोई ज्यादा पैसा लेता है ना तब यार दुख होता है बराबर। इन लोगों ने हमारे पास से 11,500-12,000 रुपये ठोक लिए बराबर। अब ये लाइट है 7,500-5,000 की, अरे 7,500 से 8,000 की। तो यार वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो बहुत मेहनत से बनती है भाई, और ऐसी हम आपके लिए जानकारी लेके